सबसे बड़े पहियों वाला ट्रैक्टर, किसान का दोस्त। ये सिर्फ हल नहीं चलाता। अगर आप ज़हीन हैं तो फिर इन सवालात के जवाबात दीजिएगा। सबसे पहले, ट्रैक्टर किस मुल्क में इजाद हुआ? पेट्रोल से चलने वाला पहला ट्रैक्टर किसने इजाद किया? एक ट्रैक्टर के बुनियादी हिस्से कितने होते हैं? क्या हवाई अड्डों में भी ट्रैक्टर इस्तेमाल होता है? दुनिया का सबसे बड़ा ट्रैक्टर कहाँ पाया जाता है? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आप ट्रैक्टर के बारे में जानना चाहते हैं? तो हमारे साथ रहिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप मज़े मज़े से वीडियो देख सकें। अल्लाह ताला हमारा हामी और नासिर हो। जी हाँ, ट्रैक्टर का बुनियादी काम खेतों में हल चलाना है। इसकी मदद से कई एकड़ ज़मीन चंद घंटों में काश्त की जा सकती है। 19वीं सदी में इजाद होने वाली ये मशीन खेती बाड़ी के लिए इजाद की गई थी। वक्त के साथ साथ ना सिर्फ इसे जदीद बनाया गया बल्कि इससे और भी कई काम लिए जाते हैं। मसलन एयरपोर्ट, रेलवे स्टेशन में जहाज और इंजन को खींचना, बागबानी और तामीराती काम वगैरह। ट्रैक्टर का इंजन बहुत ताकतवर होता है। इसे चलाने के लिए खास महारत चाहिए। आम गाड़ी का ड्राइवर इसे नहीं चला सकता। कदीम ज़माने में किसान गाय बैल की मदद से खेत में हल चलाता था ताकि फसल उगा सके, मगर ये काम बहुत सुस्त रफ्तारी से होता था। जब दुनिया में इंसान की आबादी बढ़ गई तो ज़्यादा अनाज की ज़रूरत पेश आई। तब ये फैसला हुआ कि ऐसी मशीन ईजाद की जाए जो खेती बाड़ी करने में इंसान की मदद करे ताकि काम तेज़ी से हो सके। कई मौजूदों की कोशिश से आखिरकार ट्रैक्टर ईजाद हो गया। ट्रैक्टर ने खेत में किए जाने वाले मुख्तलिफ काम आसान कर दिए और यूँ मुमकिन हो गया कि वक़्त में अनाज उगाने का काम ज़्यादा तेज़ी से किया जा सके। ट्रैक्टर एक मुफीद ईजाद है। ये खेती बाड़ी नहीं, तमीराती सरगर्मियों और सामान ढोने में भी काम आता है। क्या आप जानते हैं कि ट्रैक्टर दो अल्फाज का मजमूआ है? ट्रैक लफ्ज़ ट्रांजैक्शन से निकला है जिसके मानी है खींचने का अमल, जबकि टर मोटर लफ्ज़ से लिया गया है। तारीख बोलती है कई ईजादात की तरह ट्रैक्टर ईजाद करने वाले भी मुख्तलिफ मौजूदों ने हिस्सा लिया। सबसे पहले 1859 में बरतानिया के मौजूद थॉमस अवेलिंग ने महर्रक इंजन ईजाद किया जो सड़कों पर भारी सामान खींचने की खातर बनाया गया था। फिर अमरीकी मौजूद जॉन फ्रोलिच ने 1892 में पेट्रोल से चलने वाला पहला ट्रैक्टर ईजाद किया। बाद में ट्रैक्टर को ज़्यादा से ज़्यादा कारआमद बनाने के लिए इसमें नट ने डिज़ाइन बनाए गए और नए से नए पुर्जे लगाए गए। इब्तिदा में ट्रैक्टरों के पहिए मजबूत लकड़ी और लोहे से बनाए गए थे। इनसे एक वज़न बहुत हो जाता था, वो खेत की मिट्टी में धंस जाते थे। टायर के ईजाद के बाद ट्रैक्टरों में रबड़ के टायर लगाए गए जिनसे इसकी कारकर्दगी में इजाफा हुआ। दुनिया का सबसे बड़ा बाकायदा ट्रैक्टर का नाम फ्रोलिच ट्रैक्टर रखा गया है। ट्रैक्टर काम कैसे करता है? दौरे जदीद में मुख्तलिफ किस्म के ट्रैक्टर बन रहे हैं जो अपना मखसूस काम सर अंजाम करते हैं। आम हर किस्म के ट्रैक्टर में कुछ बुनियादी हिस्से होते हैं। इंजन, ट्रैक्टर का इंजन बहुत ताकतवर होता है। मकसद ये होता है कि वो ट्रैक्टर के अलावा इसके साथ बंदी हर वजनी शय को भी खींच सके। ये इंजन आमतौर पर डीजल या पेट्रोल से चलता है। फौलादी सलाख, ये ट्रैक्टर के पीछे नस्ब होने वाला एक फौलादी सलाख है। किसान इस सलाख से हल, घास बेलर, खाद बिखेरने वाला आला वगैरह बांध कर खेती बाड़ी करता है। सामान रखने वाला ट्रेलर भी इससे बांधा जाता है। फौलादी सलाख अपने महवर पर घूमती है ताकि ट्रैक्टर वजन को मुसावी लिहाज से खींच सके। गियर बक्स, ये गियर बक्स इंजन के साथ लगा होता है। गियर इंजन पर पैदा होने वाली ज़बरदस्त तवानाई ट्रैक्टर के दे व्हीकल पहियों पर मुंतकिल करते हैं।
यूँ वो इस काबिल होते हैं कि ट्रैक्टर के साथ साथ बंधा हुआ भारी सामान खींच सके। ताहम खींचने की हालत में ट्रैक्टर की रफ्तार सुस्त हो जाती है, लेकिन अगर इंजन सिर्फ ट्रैक्टर को चलाए तो वो खासी तेजी से दौड़ सकता है। अभी अटकाओ, ये ट्रैक्टर में नस्ब लीवर का निज़ाम है। इसकी मदद से ड्राइवर ट्रैक्टर के साथ जुड़े किसी भी आले या मशीन को ऊपर नीचे कर सकता है। अगर हल को सड़क पर ले जाना है, जी हाँ, अगर हल को सड़क पर ले जाना है तो आबी अटकाओ की मदद से इसे ऊपर उठा दिया जाता है ताकि वो सड़क से ना टकराए। यूं सफ़र करना आसान हो जाता है। ये लीवर निज़ाम सिर्फ एक बटन दबाने से ट्रैक्टर के साथ जुड़ी किसी भी शय को ऊपर या नीचे कर देता है। आला इंतकाल ताकत, ये ट्रैक्टर के पीछे नस्ब एक धड़ा है जिसे शाफ्ट कहते हैं। ये धड़ा भी इंजन के साथ लगा होता है। ये धड़ा मुमकिन बनाता है कि ट्रैक्टर के साथ जोड़ी जाने वाली किसी मशीन को चला सके। जिस मशीन में मसलन थ्रेशर वगैरह को चलाना होता है, इसे ट्रैक्टर के धड़े के साथ बांध दिया जाता है। जब इंजन स्टार्ट हो तो ट्रैक्टर के अलावा इस मशीन को चलाने लगता है। कंट्रोल, ट्रैक्टर आम गाड़ी की तरह चलाया जाता है, मगर बड़े बड़े टायरों और नहायत वजनी की वजह से ट्रैक्टर चलाने के लिए खास महारत दरकार है। आम गाड़ी चलाने वाले आम तौर पर ट्रैक्टर चला नहीं पाते। ट्रैक्टर के सबसे बड़े टायर, ट्रैक्टर का सबसे नुमायां हिस्सा इसके बड़े पहिए और टायर हैं। ये बहुत बड़े होते हैं। टायरों पर बड़े बड़े उबार होते हैं। इनकी मदद से टायरों को पकड़ ग्रिप में इजाफा होता है। इन टायरों में अमूमन ट्यूब नहीं होती, वो हवा से भरे होते हैं। ये बड़े इसलिए होते हैं कि ट्रैक्टर का वजन बर्दाश्त कर सके। इन्हीं की वजह से ट्रैक्टर बेइंतहा वजनी होने के बावजूद खेत की भरभरी मिट्टी में धंस नहीं पाता। लेकिन कोई कार खेत या रेत में धंस जाए तो छोटे टायरों के बायस अंदर धंस जाती है। ट्रैक्टर की इकसाम, जी हाँ, ट्रैक्टर की बहुत सी इकसाम है। ज़री ट्रैक्टर, जिसे फार्म ट्रैक्टर कहा जाता है, दुनिया भर में सबसे ज़्यादा ट्रैक्टर खेती बाड़ी के दौरान मुख्तलिफ कामों में इस्तेमाल होते हैं। ये ट्रैक्टर ऐसी मशीनें खींचते या चलाते हैं जो हल चलाने, बीज बोने, जड़ी बूटियाँ उखाड़ने, स्प्रे करने, कीड़े मकोड़े मारने, पकी हुई फसल काटने और इस किस्म के दूसरे काम करती है। अब खेती बाड़ी का कोई मखसूस काम अंजाम देने वाले ट्रैक्टर भी ईजाद हो चुके हैं। मिसाल के तौर पर एक ट्रैक्टर कितारी कसल रो क्रॉप कहलाता है। इस ट्रैक्टर के पहियों में उभरो इस अंदाज से बने होते हैं कि अगर इसे टमाटर या कपास फसल में चलाया जाए तो वो फसल को नुकसान नहीं पहुंचाता और किसान बआसानी अपनी मतलूबा काम कर लेता है। खेतों में काम करने वाले ट्रैक्टर बहुत बड़े और वजनी होते हैं। फलों के बागान में छोटे ट्रैक्टर इस्तेमाल किए जाते हैं। ये ट्रैक्टर मुख्तलिफ आलात से लैस होते हैं। इनकी मदद से बागबान दरख्तों पर से फल उतार कर बआसानी एक जगह जमा कर लेता है। अवामी मकामात और पार्कों में ट्रैक्टर कूड़ा करकट और घास फूस उठाने और बागबानी सफाई से मुतल्लिक दीगर काम करने में काम आते हैं। इंजीनियरी ट्रैक्टर, ये ट्रैक्टर सड़कें बनाने, खुदाई करने, तामीरा से मुतल्लिक दीगर कामों में इस्तेमाल होते हैं। इन कामों में आम ट्रैक्टर के अलावा ऐसे ट्रैक्टर भी काम में लाए जाते हैं जिनमें रबड़ के टायर बल्कि लोहे से बने दंदानेदार पहिए नस्ब होते हैं। इन फलादी पहियों के बायस भारी भरकम ट्रैक्टर का वजन फैल जाता है। यूं वो भरभरी मिट्टी, रेत और बर्फ पर भी चल सकता है। इंजीनियरिंग ट्रैक्टरों की मदद दो इकसाम हैं, जिसमें बुलडोजर है और लोडर ट्रैक्टर। लोडर ट्रैक्टर, इस ट्रैक्टर के आगे बड़ा सा बाल्टी नुमा फौलादी डब्बा लगा होता है। ये डब्बा दो आबी डंडों से जुड़ा होता है। ये डब्बे बाल्टी को ऊपर या नीचे कर सकते हैं। चुनाचे लोडर ट्रैक्टर चलाने वाला इस काबिल हो जाता है कि वज़नी सामान को क्रेन की तरह इससे दूसरी जगह मुंतकिल कर सके या मिट्टी, कचरा वगैरह उठा सके। ये लोडर ट्रैक्टर ज़्यादातर तामीराती काम में इस्तेमाल होता है। बुलडोजर, ये एक वज़नी ट्रैक्टर है। इसके आगे भारी फौलादी ब्लेड नस्ब होता है। ये ट्रैक्टर बड़ा मकदार में मिट्टी, रेत, पत्थर, कचरा वगैरह एक दूसरे से दूसरी जगह पहुंचाता है। जब बुलडोजर के आगे रोलर लगाया जाता है तो वो पत्थर को और सड़क हमवार करने में काम आता है। ये खास ट्रैक्टर रास्तों से कचरा उठाने, साफ करने, जंगलों में दरख्त गिराने और कानकुनी में खुदाई के दरमियान भी इस्तेमाल होते हैं। रोड ट्रैक्टर,
इस ट्रैक्टर के पीछे ट्राली बंधी होती है। ये ट्राली मुख्तलिफ सामान एक से दूसरी जगह पहुंचाने में काम आती है। पाकिस्तान की सड़कों पर ऐसी हजारों ट्रालियां नजर आती हैं। मगरबी मामले में रोड ट्रैक्टर के पीछे ट्रेलर वगैरह बांधे जाते हैं। लोकोमोटो ट्रैक्टर, ये ट्रैक्टर रेलवे स्टेशनों पे काम करते हैं। इस ट्रैक्टर में ऐसे पहिए नस्ब होते हैं कि पटरी पर चल सकता है। रेल के इंजन में खराबी पैदा होने की सूरत में इस ट्रैक्टर के जरिए इंजन को वर्कशॉप लाया जाता है। पुश बैक ट्रैक्टर, ये ट्रैक्टर हवाई अड्डों में मिलता है। इसका इंजन बहुत ताकतवर होता है, इसलिए इसके जरिए जमीन पर खड़े हवाई जहाज़ों को घसीट कर हैंगर में खड़ा किया जाता है। दुनिया का सबसे बड़ा ट्रैक्टर, ये ट्रैक्टर बिग बर्ड कहलाता है। इसे 1968 में एक अमेरिकी इंजीनियरिंग कंपनी में तैयार किया। ये ट्रैक्टर 14 फुट ऊंचा, 28 फुट 6 इंच लंबा, 6 फुट 10 इंच चौड़ा। इसके टायर 8 फुट ऊंचे और 39 इंच चौड़े हैं। ट्रैक्टर का कुल वजन ईंधन सामान समेत 1,35,000 पाउंड बनता है। अब ये एक अजायब घर में महफूज है। ताज़ा खबर, जी हाँ, पंजाब हुकूमत ने ऐलान किया है कि इस साल किसानों को 10,000 ट्रैक्टर दिए जाएंगे। ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के तहत ये ट्रैक्टर नहायत आसान शरात पर दस्तयाब होंगे। जी हाँ, ये है ट्रैक्टर, किसानों का दोस्त। सिर्फ हल नहीं चलाता बल्कि बहुत से काम करता है। बड़े बड़े पहियों वाला ट्रैक्टर। अगर आप मज़ीद वीडियो देखना चाहते हैं, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप मज़े मज़े से वीडियो देख सकें। अल्लाह ताला हमारा हामी और नासिर हो। जी हाँ।